हेलो फ्रेंड्स, ये सर हमारे पास में आए हुए हैं और काफ़ी दूर से आए। इनको नेक पेन और बैक पेन की शिकायत है, काफ़ी टाइम से शिकायत है। सर बता रहे थे काफ़ी कुछ किया आपने। क्या प्रॉब्लम हो रही थी सर, कुछ बताएंगे आप? हमें तो नेक में प्रॉब्लम है। नेक में जैसे ऐसे करने पे ये खिंचाव इधर आता है और ऐसे करते तो ये जैसे लगता है कि सर दर्द किया करता है हमारा। अच्छा, बैक में भी आ और रहा है? बैक में आता है तो बैक में हम करवट होने पर भी दर्द होता है। और खड़े हो जाइएगा सर, इधर इसको उठा सकते हैं सर इसको। ठीक, कहाँ पे आता है पेन? दोनों साइड में आता है। हाँ, इधर पर्टिकुलर इधर ज्यादा आता है, इधर कम आता है, दर्द ज्यादा दोनों तरफ है। अभी हम देख रहे हैं सर का लोअर बैक में स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है, लंबर लॉर्डोसिस कम हो रखा है और सर्वाइकल में भी इनका C3 C4 इन्वॉल्व है। सर की MRI भी हो रखी है। MRI कब कराई थी सर आपने? अभी 1 महीने पहले कर 1 महीने पहले MRI कराई थी। उसमें C3 C4 और C4 C5 के बीच में डिस्बल्ज है। नीचे भी L4 L5 में डिस्बल्ज है और L5 में हर्निएशन है, L5 S1 में हर्निएशन है। इसके लिए क्या क्या किया सर आपने, कुछ बताएंगे? कम से कम 10 न्यूरो के डॉक्टरों को दिखाया है, आर्थो को दिखाया है, लेकिन दवा खा रहे हैं, कोई फायदा नहीं। कोई फायदा नहीं। हमारे पास कैसे है? वीडियो देख करके यूट्यूब पर कुछ ये फिजियो का भी आप बता रहे थे कि फिजियोथेरेपी भी कराई है? फिजियोथेरेपी कम से कम, हाँ मतलब 1 साल से करा रहे हैं। 1 साल से ट्रीटमेंट ले रहे हैं, कोई रिलीफ नहीं? कोई रिलीफ नहीं। ठीक है, अभी सर हमारे पास में आए और कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट के लिए कह रहे हैं, तो इनका कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे। उसके बाद में सर का फीडबैक लेंगे कि कैसे इनको लगता है। रिलैक्स लेटेंगे। सर का अभी C2 भी इन्वॉल्व है, तभी इनके सर में दर्द जा रहा है, सर्वाइकोजेनिक हेडेक हो रहा है इनको। उसके लिए मैं अभी मैनिपुलेशन कर रहा हूँ। रिलैक्स रखेंगे मिस्टर सर, आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स। ढीला छोड़िए, हाँ ढीला छोड़िए, रिलैक्स, बस। ढीला छोड़िए, रिलैक्स, बस। रिलैक्स रखेंगे, आपको कुछ भी नहीं करना है, एकदम लूज छोड़िए। ढीला छोड़िए, रिलैक्स। इसको ढीला छोड़िए, हाथ को लूज छोड़िए, एक लंबी सांस लीजिए, ढीला छोड़िएगा, रिलैक्स, बस। थंब से मैं दबा रहा हूँ सर, है ना? तो एक ये आपका ये राइट साइड हो गया, लेफ्ट साइड हो गया, है ना? ये राइट साइड दबाए, लेफ्ट साइड दबाए, किधर ज़्यादा पेन हो रहा है वो बताइएगा। ये राइट दबाए, लेफ्ट दबाए, राइट दबाए, लेफ्ट दबाए, ये पेन ज़्यादा है। रिलैक्स रखिए, एकदम रिलैक्स, आपको कुछ भी नहीं करना है। ढीला छोड़िए, रिलैक्स, ढीला छोड़िए, ढीला ढीला ढीला, एक लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, बस। अभी पूरा स्टिफ हो रखा है, इसका भी मैनिपुलेशन कर रहे हैं हम, जनरलाइज मोबिलाइजेशन कर रहे हैं। एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, गुड। फिर से लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, फिर से लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, सीधे लेटिएगा। सर का सर्वाइकल और थोरेसिक एरिया का मैनिपुलेशन किया है। यहाँ से यहाँ तक सर चेक करिए, कैसा लग रहा है आपको, बताइए। हल्का हुआ है। हल्का हो गया? कितने % बेटर लग रहा है? 30-35% तो 35%। ठीक। लोअर बैक का भी करेंगे, एकदम आराम से रहेंगे, रिलैक्स, आपको कुछ भी नहीं करना है। लूज छोड़ेंगे, बॉडी को एकदम लूज रखें। राइट साइड में सर का PI इलियम है, शॉर्टनिंग हो रखी है राइट साइड की। लेफ्ट साइड का ये इलियम है। रिलैक्स रखेंगे, हाँ जी ठीक है। करवट लेके लेटिए, ऐसे आपको कुछ भी नहीं करना है, लूज लेटना है, रिलैक्स, एकदम रिलैक्स।
कुछ भी नहीं करना है आपको, ढीला छोड़िए, रिलैक्स, बस ढीला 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 ढीला, बस लूज, बस लूज, बस लूज छोड़ना है, रिलैक्स, बस ढीला छोड़िए, पेट के बल लेटिएगा, लूज रखिएगा, एकदम लूज छोड़िए, ढीला, लंबी सांस छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, रिलैक्स रिलैक्स, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, लंबी सांस, आराम से थोड़ा वॉक करके देखिए, चल करके कैसा है, मूवमेंट करके देखिए, झुक करके देखिए, लोअर बैक का देखिए क्या हाल चाल है, कितने परसेंट बेटर लग रहा है अभी? सर इस पर कम लग रहा है, कम लग रहा है, आराम लग रहा है, ठीक है लेटिए। सर का मसल्स में स्पास बहुत ज़्यादा था, उसके लिए अभी हम कपिंग करेंगे, पेट का बल लेटिए, उसके बाद में फाइनल रिकॉर्डिंग कपिंग कर रहे हैं, सर का स्टार्टिंग कपिंग कर रहे हैं, जहाँ जहाँ कप लगा रहे हैं सर वहाँ थोड़ा सा रेड हो जाएगा और लाल हो जाएगा, घबराएंगे नहीं, 2 से 3 दिन में चला जाएगा। विदाउट मेडिसिन, विदाउट स्टेरॉइड, विदाउट इंजेक्शन, सर का हमने अभी आज काम किया है, आपको कैसा लग रहा है सर? थोड़ा फीडबैक बताइए अपना। हमें आराम है, काफी आराम लग रहा है, काफी आराम। ठीक है, एक परमिशन चाहिए क्या ये वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? हाँ दिखा सकते हैं।